एक धूप भरी सुबह वृद्ध किसान बड़े मुर्गी के अंडे खा रहा था। चारों ओर हरी भरी खेतों की झिलमिलाहट। फिर उसने सारे अंडों से एक विशाल ऑमलेट बनाया। खाने के बाद भी पेट नहीं भरा, इसलिए उसने मुर्गी को डांटा। मुर्गी डर के मारे और ज्यादा अंडे देने लगी और किसान उन अंडों से बर्गर बना खा गया। अंत में पेट में दर्द होने पर उसने मुर्गी को घर से भगा दिया। मुर्गी बाहर खड़ी रो रही थी और सोच रही थी कि अभी तक किसी ने लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया।